नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। टेक एंड सोशल चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने वाला हूं Redmi Note 7 Pro Novilla Red वाले स्मार्टफोन की। ये वाला फ़ोन Novilla Red है, यानी रेड से मिलता जुलता है, डबल टोन में है बैकग्राउंड इसका। तो ये वाला फ़ोन मैं आज आपको अनबॉक्स करके दिखाऊंगा। क्या क्या चीज़ें मिलती हैं, ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में मिल जाएंगी। तो दोस्तों इसको जल्दी से ओपन कर लेते हैं, देखते हैं क्या क्या चीज़ें हैं। तो ये एक बॉक्स मिलता है, इसमें कुछ डॉक्यूमेंटेशन है, यानी जो फ़ोन से रिलेटेड चीज़ें हैं वो है, यूज़र गाइड है और वारंटी कार्ड है। साथ ही ये Novilla Red में स्मार्टफोन है, तो इसको रख देते हैं और देखते हैं और क्या क्या चीज़ें इसके अंदर मिल सकती हैं। तो ये चार्जिंग है, सी टाइप चार्जिंग केबल है। केबल काफ़ी यूनिक है और इस तरह की बनाई गई है, मतलब इसके ऊपर एक कपड़े की हल्की सी लेयर है ताकि ये कहीं से मुड़े खींचे या टूटे नहीं, क्योंकि केबल में दिक्कत यही आती है। तो टाइप सी वाला चार्जिंग केबल है और ये एक आपको फास्ट चार्ज मिल जाता है यहाँ पे। दोस्तों ये वाला फ़ोन नेपच्यून ब्लू, स्पेस ब्लैक, Novilla Red और एक और कलर है उसमें आ रहा है एस्ट्रो वाइट। तो आप जल्दी से फ़ोन को ऑन कर लेते हैं और देखते हैं और क्या क्या चीज़ें हैं। दोस्तों इसके बैक में और फ्रंट में दोनों में ही कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 दिया हुआ है, यानी आगे भी कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 लगा हुआ है और पीछे भी कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 लगा हुआ है। 3D डिजाइन है, पीछे में दो कैमरे हैं, यानी एक 48 मेगापिक्सल का कैमरा है और एक 5 मेगापिक्सल का कैमरा है। यहाँ ये सी टाइप चार्जिंग पोर्ट है, यानी लगाने का जो बैटरी जिससे आप चार्ज करेंगे। और नीचे ही स्पीकर भी नीचे की तरफ ही दिए गए हैं, ड्यूल स्पीकर। जो इसका बिल्ड क्वालिटी है, डिज़ाइन है, काफ़ी अट्रैक्टिव है। बस इसमें थोड़ी सी मैं कमी मानता हूं, क्योंकि इसको मैं भी यूज कर रहा हूं, कि बैकग्राउंड में जो ग्लास लगाया गया है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास, आपके हाथ से उस पर हमेशा निशान पड़ता रहता है और एकदम मतलब फिनिश एकदम दिखाई नहीं देती। हाथ का जो आपका फिंगरप्रिंट है वो उस पर हमेशा छप जाते हैं, बन जाते हैं। तो ये इस तरह से है। अब मैं बता दूं, Qualcomm Snapdragon 675 पावरफुल प्रोसेसर इसमें दिया हुआ है। डॉट नोच डिस्प्ले आपने देख ही ली। 4000 mAh की एक पावरफुल बैटरी इसके साथ लगी हुई है, जो कि लॉन्ग लास्टिंग है। टाइप सी पोर्ट है, वो मैंने आपको बता ही दिया। इसका जो बैक है, ग्लास फिनिश लुक है, ग्रेडियंट ग्लास बैक फिनिश है और ये क्विक चार्ज 4 को सपोर्ट करता है, यानी जो MI का चार्जिंग सिस्टम है, क्विक चार्ज जिसको बोलते हैं, तो सपोर्ट Qualcomm क्विक चार्ज 4, यानी फास्ट चार्ज है और बहुत ही जल्दी आपका फ़ोन चार्ज हो जाएगा। ये कुछ स्पेसिफिकेशन है। सेटिंग में जाने पे अबाउट फ़ोन में जब क्लिक करेंगे तो आपको ये चीज़ें दिख जाएंगी। ये वाला फ़ोन दो तरह की रैम में आ रहा है, 4GB 64 और 6GB 128GB, यानी 128GB तो इंटरनल स्टोरेज हो गई और 6GB रैम हो गया। तो ये 464 वाला है, 4GB रैम और 64GB इंटरनल स्टोरेज। अलग से अगर आप SD कार्ड लगाना चाहते हो तो लगा सकते हैं, लेकिन दोस्तों इसके जो सिम लगाने वाली स्लॉट है उसमें 2 ही स्लॉट दी गई हैं, जिसमें आप 2 सिम या 1 सिम और 1 SD कार्ड लगा सकते हैं। तो ये देख लीजिए इंटरनल स्टोरेज में, जब ये फ़ोन नया है तो इंटरनल स्टोरेज में कितना स्पेस आपको बचा हुआ है, कितना यूज हुआ है, यानी 2.79 GB ऑलरेडी यूज है, जबकि फ़ोन पहली बार ही स्टार्ट हुआ है। क्योंकि इंटरनल उसकी इतनी प्रोसेसिंग होती है, इतने ऐप्स होते हैं, तो उसके लिए आपको इतना स्पेस तो यूज होता ही होता है। अब कैमरे की बात करेंगे, कैमरा टेस्ट करके आपको दिखाएंगे। दोस्तों पीछे का जो कैमरा है, एक है 48 मेगापिक्सल AI ड्यूल रियर कैमरा और उसके साथ साथ आपको एक 5 मेगापिक्सल का भी कैमरा मिल रहा है और पीछे मतलब आपको LED फ्लैश लाइट भी दी गई है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, एक बात क्लियर कर दूं, कि जब 48 मेगापिक्सल का जो कैमरा आप यूज करेंगे तो उसमें आपको 48 मेगापिक्सल वाला जो कैमरे का जब फोटो खींचते हैं तो आपको सेलेक्ट करना पड़ता है, ठीक है, वरना वैसे इसमें 12 मेगापिक्सल ही फ़ोटो आएगी। अगर आप उसको सेलेक्ट नहीं करते तो 12 मेगापिक्सल आएगी।
48 मेगापिक्सल और 12 मेगापिक्सल में क्या अंतर है? क्योंकि जब 48 मेगापिक्सल में कोई फोटो खींचेंगे और आपको उसको कितना भी क्रॉप करेंगे, कितना भी छोटा पॉइंट बड़ा करेंगे, तो उसकी पिक्चर फटेगी नहीं, यानी उससे आप कितनी भी बड़ी इमेज बना सकते हैं। और भी इसमें बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं, लो लाइट इनहेंसमेंट, स्टैंडर्ड एसडीआर, ऑटो एसडीआर, वीडियो स्टेबलाइजेशन। वीडियो स्टेबलाइजेशन बहुत अच्छी चीज़ है, जिससे आप अगर आपका कैमरा हल्का हल्का हिल भी रहा है तो भी वीडियो की क्वालिटी बिल्कुल सही आएगी। ब्रस्ट मोड दिया हुआ है, पनोरमा, फेस रिकॉग्निशन, एआई स्टूडियो, लाइटिंग, ये सारी चीज़ें इसमें दी गई हैं। वीडियो इसमें आप 4K तक की रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 fps। फ्रंट कैमरा 13 मेगापिक्सल का है, एआई पोर्ट्रेट मोड दिया हुआ है, बैकग्राउंड ब्लरिंग दिया हुआ है फ्रंट कैमरे में यानी सेल्फी कैमरे में, फेस रिकॉग्निशन है, और एआई इसका जो है ये फ़ोन कैमरे के बेस पे ही बिक रहा है, मतलब इसका कैमरा बहुत ज़बरदस्त है और ओवरऑल सारी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। 6.3 इंच की फुल HD प्लस डॉट नोच डिस्प्ले इसमें दी गई है। ये मैंने आपको दिखा दिया कि यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन है। 4000 mAh की एक बैटरी है जो कि क्विक चार्ज 4 टेक्नोलॉजी को सपोर्ट करती है। बाकी आप देख ही रहे हैं, इसमें जितनी भी लेटेस्ट चीज़ें हैं वो सारी ही आपको मिल जाएंगी। दोस्तों इस टाइम पे अगर ये फ़ोन आप खरीदेंगे ऑनलाइन या ऑफलाइन तो आपको 10,000 रुपये में मिल रहा है। अगर डिस्काउंट होता है तो 8.5 का भी आपको पड़ जाएगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर जरूर करें और कमेंट करके बताइए वीडियो कैसी लगी। दोस्तों नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब बटन दिया हुआ है, वहाँ पर क्लिक करने के बाद घंटी के बटन को दबा दें। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।